जी मैं बड़ी दुविधा में हूँ कि बचपन से मुझे सिखाया गया है कि पति परमेश्वर है, नारी के लिए पति से बड़ा कोई भगवान नहीं है। एक तरफ आपका गुरु प्रसाद राधे राधे है और दूसरी तरफ पति परमेश्वर। अब मैं अपना ध्यान किधर लगाऊं महाराज जी? पति में गुरु की आज्ञा परमेश्वर की प्राप्ति के लिए है। गुरु जो उपदेश करता है उसको मन में धारण करो और आचरण पवित्र पति के साथ करो। पति को भगवान मानो। पति परमेश्वर होता है। अब पति ने चांटा भी मार दिया, लात भी मार दी, तो परमेश्वर ने मारी है, प्रसाद समझ के ग्रहण कर ले। पूछ ही नहीं रहे हो, ये खैनीबाज, ये परमेश्वर का प्रतिनिधि है। आज भी हैं जो नाम लेकर के नहीं पुकारती, और किसी बाहर वाले को तो फिर भी गलतफहमी हो जाए कि वो इज्जतदार है। तुमने तो उसको पूरा देखा है, तुम अच्छे से उसकी रग रग से, माने सब रगों से वाकिफ हो। तुम्हें पता है वो कितना जलील आदमी है। तुम कैसे उसको आप बोलती हो? जो व्यवस्था चली आ रही है पुरानी, उसको बदलने की कोशिश करो तो महिलाएं ही सबसे पहले उठ के मुंह नोच लेती हैं। पहले क्रांति मन में आती है, फिर समाज पर छाती है। और हमारे मन की क्रांति को, जो हमने धर्म के विकृत संस्करण पकड़ रखे हैं, उस क्रांति को कुचल दिया है उसने।